Hey guys, my name is Kashish and you are watching TechnoCash. So guys, ये है एंटी स्पोर्ट्स का 1300 मिनी 60% गेमिंग कीबोर्ड जो कि मैकेनिकल है भाई, काफी छोटा है। आज करते हैं इसका रिव्यू। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ भाई, तो वीडियो के एंड तक जरूर देखना। एंड में आपको इसको बाय करने का मन बन जाए तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन, वहां से आप बाय कर सकते हो। एंड साथ ही साथ यहाँ पर आपने पूरा करना है इस वीडियो का लाइक एंड जो कि है 300 लाइक्स का, तो भाई आप पूरा करवा दोगे। साथ में गाइस हमारे चैनल पर ना ऐसे ही कंटेंट आता है, लाइक पीसी पेरिफेरल्स हो गए, पीसी बिल्ड्स हो गए, भाई गेमिंग पीसीज हो गए, तो भाई सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना फॉर एनी नोटिफिकेशन। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस यहाँ करते हैं हम इसको अनबॉक्स करते हैं। यहाँ फर्स्ट थिंग मिलती है वो है एंटी स्पोर्ट्स का ग्रीटिंग कार्ड, साथ ही गाइस मिलता है हमें एक यूजर मैनुअल एंड वारंटी कार्ड। काफी फीचर्स इसके अंदर, तो पढ़ लेना इसको एक बार अच्छे से आप जब बाय करते हो। वहीं गाइस मिलता है हमें एक कीबोर्ड, साथ मिलती है हमें एक केबल जो 1.6 मीटर की एक ब्रेडेड केबल है। साथ में गाइस यहाँ मिलता है हमें टाइप सी केबल, जिससे मैं अपने फोन चार्ज करने वाला हूँ। तो गाइस ओवरऑल यहाँ मिलती है बहुत अच्छी क्वालिटी के में केबल। वहीं बात करूँ मैं अपने कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी का, वो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी लगी मुझे भाई, पूरी की पूरी। यहाँ पर जब मैंने इसका वेट देखा भाई, वो निकलता है 486 ग्राम का, तो इट मीन्स ऑलमोस्ट हाफ kg का यहाँ पर कीबोर्ड है। उसी के हिसाब से गाइस बहुत ही बढ़िया बिल्ड क्वालिटी मिलती है प्लास्टिक बेस पे पूरी की पूरी। वहीं गाइस बात करता हूँ इसके लुक्स एंड डिजाइन की, तो भाई यहाँ पर लुक्स काफी अच्छी लगती है, बहुत ही कॉम्पैक्ट है। आपके सामने भाई यहाँ पर ना फुल साइज कीबोर्ड एंड 60% का कीबोर्ड, भाई देख लो कितना छोटा लग रहा है ये वाला कीबोर्ड। वहीं गाइस भाई यहाँ पर ना आपको एलिवेटेड डिजाइन मिलता है इस कीबोर्ड का, तो यहाँ पर आपको कोई एक्स्ट्रा लॉक्स नहीं मिलते हाइट एडजस्टमेंट के। भाई अब डिजाइन ही ऐसा है तो भाई कोई दिक्कत नहीं होती। एंड रियल लाइफ में गाइस मैंने आज तक कभी यूज करे नहीं लॉक्स भाई, जिससे आपके कीबोर्ड की हाइट अप होती है, तो भाई ऐसा ही सीन है। वहीं गाइस बात करें इसकी की कैप्स की ना भाई, वो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की लगी मुझे। वहाँ पर गाइस पेंट का मैं थोड़ा सा इशू कहता हूँ, मुझे क्या लगा, जो गाइस यहाँ पर ना आपको अल्फ़ाबेटिक तो साइंस मिलते ही हैं भाई ABC के, लेकिन वहीं पर ना आपको शॉर्ट कीज के साइन भी मिलते हैं, जो गाइस कीबोर्ड के पेंट से ना हल्का सा ऊपर को उभरे हुए हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है भाई धीरे धीरे ना हम उसको यूज़ करेंगे तो शायद से ना भाई वो मिट ना जाएँ। अब ये क्या है क्या नहीं, 7 डेज यूज़ कर रहा हूँ अब तक, तो ऐसा नहीं हुआ। फ्यूचर में मैं जानता नहीं, ना आप जानते हो भाई, तो किसी को नहीं पता। तो गाइस यहाँ पर ना केबल पूरी की पूरी डिटैचेबल है भाई, आप उसको लगा एंड निकाल सकते हो बड़े आराम से। सेंटर में इसका जैक है, वहां पर लगा के अपने पीसी में लगाओ, मजे करो। कंपैटिबिलिटी की बात करूँ, फोन हो चाहे पीसी हो, चाहे आप कहीं भी लगा लो भाई चल जाएगा। जहां पर USB सपोर्ट करती है तो बढ़िया मजे से चलेगा। एंड यहाँ बात आती है गाइस इसके स्विचेस की, तो यहाँ मिलते हैं हमें ऑटो तरफ से आने वाले रेड स्विचेस। तो गाइस ये वाला कीबोर्ड ना ब्लू एंड रेड दोनों में ही आता है। मैकेनिकल स्विचेस में आपकी चॉइस है, आपने कौन सा लेना है गाइस। यहाँ पर ब्लू थोड़ा सा साउंड ज़्यादा करते हैं, जो मुझे पर्सनली पसंद है। रेड थोड़ा साउंड कम करते हैं। आप सुन लो भाई साउंड कैसा है एक बार। तो गाइस यहाँ पर बात करें इसकी हम की स्पॉन्स की, मतलब गाइस वो है 15 मिलियन क्लिक्स का, तो भाई ये नहीं जाते कहीं, मजे से करो यूज। लेकिन अब गेमिंग का नाम आया, गेमिंग कीबोर्ड है, 60% कीबोर्ड है, 61 लेआउट का कीबोर्ड है भाई। तो यहाँ पर भाई आपको RGB तो वेट कर रहे हो ना, तो एक बार इसकी RGB की साइड भी आप नजर मार ही लो। तो गाइस यहाँ मिलती हैं आपको ऑटो प्रीसेट्स RGB, मतलब आप कंट्रोल कर सकते हैं उनके प्रीसेट्स फीचर्स, कोई कस्टमाइज किसी भी कलर को नहीं कर सकते भाई। अब प्रीसेट्स है, मजे से यूज करो, चलते रहेंगे मल्टी कलर में, बढ़िया है। आपको यहाँ 14 RGB प्रीसेट्स मिलते हैं। आप सारे तो मैं नहीं दिखाने वाला, लेकिन हाँ बढ़िया है, अच्छे हैं, मुझे मजा आया। सो गाइस यहाँ पर ना इसको लास्ट 7 डेज यूज करो, मैंने इस पे गेमिंग भी करी है और भाई मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है, कोई दिक्कत नहीं रही है। मैकेनिकल कीबोर्ड है। साथ में गाइस अगर आपका भाई जो गेमिंग डेस्क है वो छोटा है, आपको कॉम्पैक्ट सी लुक चाहिए, ज़्यादा मैसी नहीं चाहिए अपना भाई सेटअप आपको, तो भाई आप इसको ऐड कर सकते हो। बहुत ही छोटा है, आपके सामने फिर से देख लो भाई कितना छोटा लगता है। तो ओवरऑल एक बढ़िया कीबोर्ड मुझे यहाँ पर लगा ये वाला, कोई दिक्कत नहीं है। इसके यहाँ पर गाइस दो मिलते हैं आपको वेरिएंट, एक 1200 मिनी है, एक 1300 मिनी है। भाई टू बी ऑनेस्ट बोलूँ, मैंने इसी को फील करा है, मैंने इसी को रियल टाइम में देखा है, तो मैं इसकी बात करूँगा। उसको मैंने यूज़ ही नहीं करा पर्सनली, तो उसके बारे में आपको कुछ नहीं कह सकता। लेकिन हाँ, ये वाला मुझे बढ़िया लगा काफ़ी हद तक।
तो इसको आप कंसीडर कर सकते हो। अब भाई उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आपने लाइक एम कंप्लीट करना, लाइक कर साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई। सपोर्ट करो भाई के 8 के होने वाले हैं या हो चुके होंगे इस वीडियो तक, आई डोंट नो, लेकिन बढ़िया एल्गोरिदम बढ़ा के रखो मजे से। कमेंट करो, लाइक करो, तोड़ दो फोड़ दो, एल्गोरिदम की फाड़ दो। चलो चलता हूँ, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी ऐसी वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ गाइस, ऑलवेज गिव योर बेस्ट।